तो फाइनली बहुत दिनों के बाद कल शाम हम बाहर होटल खाना खाने गए थे और वहां पर हमने पिज्जा, मोमोज और पास्ता खाया और वो सब इतना टेस्टी था ना कि बस मन कर रहा था खाते जाओ। तो कल रात इतना हैवी खाना खाने के बाद आज सुबह पेट की हालत बिल्कुल खराब खराब लग रही थी। तो सोचा क्यों ना कुछ हेल्दी बना लिया जाए। तो ये मैंने फटाफट से ओट्स का चीला बनाया और ये इतना ज्यादा टेस्टी बना था। इसके अंदर मैंने कुछ वेजीज भी ऐड कर दी थी। तो अगर आप भी कुछ ऐसा बाहर का बहुत ज्यादा खा लें और उसके बाद कुछ हल्का सा खाने का मन करे तो ये वाला ब्रेकफास्ट जरूर से ट्राई कर लेना। आपको खाकर बहुत अच्छा फील होगा और बहुत लाइट भी लगेगा। और अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। और इसके साथ ना मैंने ग्रेप्स, कुकुम्बर और थोड़ा सा हंकर्ड भी लिया था और ट्रस्ट में ये इतना टेस्टी था ना कि खाकर मजा ही आ गया। आप भी इसे एक बार जरूर ट्राई करें।